अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस सैलाब दे विच नलका बुड़ गया ते उनके बाद अज को चालू पे करने। देखो किवें रेत वाला पानी मेरे न पे मैला बड़ी रेत फसी पे सही बड़ा जोर लगा ही को चलावन वास्ते ते हुण माशाल्लाह पानी तो आ गया ते हे रेत वाला ही को चलावना पोसी घंटा खन ते घंटे बाद यानी कि इंशाल्लाह साफ पानी देसी। ये भी अल्लाह की मेहरबानी है कि चल पाए ये दरिया ऐसे ही सारा। ऐसे ही सारा दरिया ते ये नलका है ऐसे जवान बड़े खुश हैं सारे माशाल्लाह नलका चल पाए।